हेलो दोस्तों, फाइनली हम लोग आ गए हैं वाराणसी सिटी और यहाँ से काशी घाट कम से कम 4 किलोमीटर दूर है। तो आपको थोड़ा सा यहाँ के स्टेशन का व्यू दिखाते हैं। तो यहाँ मेरा और शिव का नाता कोई भी समझेगा ना। शिव ही है मेरा पिता, शिव ही है मेरी माँ। फाइनली हम लोग मणिकर्णिका घाट की तरफ निकल चुके हैं। ऑटो में बैठ गए हैं। रात के लगभग 10 बजने वाले हैं और हम तीनों हैं यहाँ पे ऑटो में।